नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे। एक छोटी सी कफ सिरप की शीशी, जी हां, कफ सिरप की शीशी, डॉक्टर की पर्ची पर मिलने वाली दवा जिसका इस्तेमाल खांसी से राहत आराम के लिए किया जाता है। लेकिन सोचिए कि यही दवा नशे का जरिया बन जाए, आपके बच्चे की मौत की वजह बन जाए या हजारों करोड़ के अवैध कारोबार की रीढ़ बन जाए, सीमा पार करे देश की सुरक्षा, युवाओं की जिंदगी और सियासत, सब कुछ हिला कर रख दे। आज हम बात कर रहे हैं कोडीन युक्त कफ सिरप तस्करी की। जी हां, भारत, बांग्लादेश, नेपाल नेटवर्क की भी और साथ में हिमाचल से यूपी, बिहार, झारखंड होते हुए विदेशों तक फैले रैकेट की और उस राजनीतिक घमासान की जिसने यूपी विधानसभा को हिलाकर रख दिया है। कोडीन कफ सिरप क्या है? ऐसे में सवाल उठता है। सबसे पहले समझते हैं कोडीन फास्फेट एक नियंत्रित यानी कि कंट्रोल्ड मादक पदार्थ है। यह एनडीपीएस एक्ट के तहत आता है और इसमें खास बात क्या है वो भी समझिए। अगर इसका सही तरीके से इस्तेमाल होता है यानी कि सही तरीके से इस्तेमाल किया जाता है तो गंभीर खांसी की बात हो, डॉक्टर की सलाह पर इसको तय मात्रा में दिया जाता है, नज़ले में इससे फायदा होता है। लेकिन दिक्कत कहाँ होती है? अगर इसे ज़्यादा तादाद में या लगातार लिया जाए तो ये आपके पूरे सिस्टम को हिला सकता है, नशा पैदा करता है, लत लगा देता है, हेरोइन जैसे प्रभाव पैदा करता है और यही वजह है कि इसकी खरीद, बिक्री और सप्लाई पर सख्त नियम लागू होते हैं। तस्करी का खुलासा होता है, 10,000 करोड़ का खेल सामने आ जाता है। जांच एजेंसियों के मुताबिक भारत और बांग्लादेश के बीच मेघना नदी रूट, जो कि 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का अवैध कारोबार का जरिया है। ये एक छोटा मोटा नेटवर्क नहीं था, ये एक संगठित, प्लान्ड और प्रोफेशनल तस्करी सिंडिकेट था। इस नेटवर्क का मास्टरमाइंड कौन है? अब सवाल ये उठता है। जांच में सामने आए दो बड़े नाम, पहला शुभम जायसवाल और अमित सिंह टाटा। इन दोनों ने मिलकर, जी हां, शुभम और अमित ने मिलकर शैली ट्रेडर्स के नाम से एक फर्जी लेकिन विशाल नेटवर्क खड़ा किया। इन दोनों की मिलीभगत से फर्जी फर्मों का जाल खड़ा हुआ। शुभम जायसवाल ने कई ऐसी कंपनियां बनाई जो सिर्फ कागजों पर दर्ज थीं, जमीन पर उनका कोई वजूद था ही नहीं। जी हां, ये सब कुछ शुभम जायसवाल ने किया। अब आप कहेंगे इनका इस्तेमाल क्या होता था? दवाओं की वैध खरीद दिखाने में, फर्जी बिल बनाने में और सप्लाई चेन को लीगल दिखाने में इन फर्जी कंपनियों का इस्तेमाल किया जाता था। अमित सिंह टाटा की भूमिका भी लगातार संदिग्ध बनी रही। अमित सिंह टाटा ने वाराणसी में एन श्री मेडिकल एजेंसी, धनबाद जो कि झारखंड में है, वहां पर एन कृपा मेडिकल, इसको कागजों में दर्ज कराया। कागजों में एक स्टॉकिस्ट की भूमिका में मौजूद था, दूसरा रिटेलर बना वो। असलियत में कोडीन सिरप की एक बहुत बड़ी खेप, जी हां, बहुत बड़ी खेप, जो कि बिहार, नेपाल और आगे बांग्लादेश तक सप्लाई रूट खड़ा करती थी। अब आप कहेंगे कि पूरा का पूरा खेल चलता कैसे था, तो वो मैं आपको समझाती हूँ। अब पूरा रूट समझने की कोशिश कीजिए, जिसमें स्टेप 1 हिमाचल प्रदेश से शुरू होता है। दवा बनाने वाली कंपनियों से बड़ी तादाद में कोडीन सिरप खरीदा जाता था। स्टेप 2 गाजियाबाद वो जगह जहां पर बनाया गया था गोदाम और यहां पर माल इकट्ठा किया जाता था। स्टेप 3 यूपी के शहर आगरा, लखनऊ, वाराणसी जैसे तमाम शहरों में इसको सप्लाई किया जाता था। अलग अलग यूनिट्स इसकी रखी जाती थी। सीमावर्ती जिले जैसे कि सोनभद्र, झारखंड, पश्चिम बंगाल और भी कुछ ऐसे शहर हैं, राज्य हैं, जहां पर सप्लाई बढ़ाई जा रही थी। विदेश में भी नेटवर्क था जिसमें नेपाल और बांग्लादेश को शामिल किया गया। अब आप कहेंगे कि ये सब करने से मुनाफा कितना हो रहा था? मुनाफा लाखों करोड़ों में था। ड्रग विभाग कहता है कि हिमाचल से खरीद पर 10 गुना तक मुनाफा कमाया गया, यानी जो सिर्फ भारत में कुछ 100 रुपए का था, वही सीमा पर जाते ही हजारों में बिकता था। पुलिस और एसटीएफ की कार्रवाई जैसे जैसे परतें खोलती गई, वैसे वैसे खुलासे होते गए। एसटीएफ, ड्रग विभाग, यूपी पुलिस, एनसीबी सब हरकत में आए। दर्जन भर पूरे मामले में गिरफ्तारियां हुई, गोदाम सील हुए, दस्तावेज जब्त हुए। पूछताछ
अभी भी जारी है। गोरखपुर वाराणसी पूरी की पूरी तस्करी का हब बनकर उभर कर सामने आया। एनसीबी कहती है कि गोरखपुर से वाराणसी का जो रूट था, कोडीन तस्करी का बड़ा हब बन चुका हुआ था। कई आरोपी पहले से ही एसटीएफ के रडार पर थे। विधानसभा में भी हंगामा देखने को मिला। जैसे ही मामला सामने आया, यूपी विधानसभा का शीतकालीन सत्र, जी हां, सही सुना आपने, यूपी विधानसभा का शीतकालीन सत्र, और शुरू हुआ सियासी तूफान। सपा ने विरोध प्रदर्शन किया। विधायक मुकेश वर्मा पोस्टर पहनकर विधानसभा पहुंचे, नारेबाजी करने लगे, बुलडोजर कार्रवाई की उन्होंने मांग की। पोस्टर पहना हुआ था इन्होंने और पोस्टर पर लिखा था, जहर का कारोबार बंद करो, कोडीन कफ सिरप के दोषियों पर बुलडोजर चलाओ। इस बीच सवाल लगातार उठने लगे। एमएलसी आशुतोष सिन्हा साइकिल पर पहुंचे थे। कफ सिरप की शीशी का इन्होंने कटआउट अपनी साइकिल पर लगा रखा था और तंज उस पर लिखा था, पहले कालीन भैया, अब कोडीन भैया। अखिलेश यादव ने भी बड़ा आरोप लगाया। अखिलेश यादव ने क्या कहा? सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि ये हजारों करोड़ का रैकेट सत्ता के संरक्षण में फल फूल रहा है। एसटीएफ की निष्पक्षता पर भी उन्होंने सवाल उठा दिए। उन्होंने मांग करी कि एक स्वतंत्र सिरप टास्क फोर्स, ईमानदार अधिकारियों की जांच हो। बुलडोजर पॉलिटिक्स पर भी सवाल खड़े किए। सपा ने क्या और भी आरोप लगाए? सपा ने आरोप लगाए कि छोटी मछलियां पकड़ी जा रही हैं, बड़े मगरमच्छ सुरक्षित हैं। पीडीए वर्ग को टारगेट किया जा रहा है, वही पुराना राग। लेकिन देखते ही देखते योगी आदित्यनाथ, मुख्यमंत्री हैं जो कि सूबे के, वो सामने आए। योगी आदित्यनाथ ने सपा पर सीधा प्रहार बोला और योगी आदित्यनाथ ने कहा, क्या कहा योगी आदित्यनाथ ने? उन्होंने कहा कि पकड़े गए आरोपियों के संबंध सपाइयों से हैं। उन्होंने साफ कहा, दो टूक कहा कि एनडीपीएस एक्ट के तहत कार्रवाई की जा रही है। एसटीएफ, एफएसडीए और पुलिस की संयुक्त जांच हो रही है और पूरे मामले में निगरानी करने का काम एसआईटी कर रही है। कोर्ट में सुनवाई हो रही है और ये मामला अब इलाहाबाद हाई कोर्ट तक पहुंच चुका है। ये तमाम बातें उन्होंने कही। शुक्रवार को सुनवाई तय है और सबसे बड़ा सवाल, ऐसे में ये जो सवाल से ज्यादा बहुत कुछ है, तस्करी हुई या नहीं हुई, गिरफ्तारियां हुई या नहीं हुई। सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या जांच निष्पक्ष होगी, क्या बड़े नाम सामने आएंगे, क्या कानून सबके लिए बराबर होगा, और इस पूरे मसले में नतीजा क्या निकलता है। कोडीन कफ सिरप का ये मामला सिर्फ ड्रग तस्करी का नहीं है, ये सिस्टम की खामियों की भी कहानी है। राजनीतिक खामियां, प्रशासनिक खामियां, आपराधिक खामियां और सभी के गठजोड़ का आईना। अब देखना ये होगा कि क्या सच में सामने आएगा पूरा का पूरा मामला या ये भी एक और फाइल बनकर रह जाएगा। अगर आपको ये एक्सप्लेनर पसंद आया हो तो वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सवाल पूछते रहिएगा, क्योंकि सवाल पूछना ज़रूरी है। सवाल जिंदा रहेंगे तभी जवाब आएंगे। फिलहाल आज के इस एक्सप्लेनर में इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। मैं पूजा मोहन पांडे, साइनिंग ऑफ।